कभी किसी को इतना मत सताओ, उसका इतना दिल मत दुखाओ कि खुद परमात्मा उसके पक्ष में आके खड़ा हो जाए। याद रखना, दुख भोगने वाला तो कभी न कभी सुखी हो सकता है, लेकिन दुख देने वाला कभी सुखी नहीं हो सकता। ये दुनिया बेशक कमजोर हो सकती है, लेकिन दुनिया बनाने वाला कभी कमजोर नहीं हो सकता। सो अमीर की आंखों से भले ना डरो, मगर गरीब के आंसुओं से जरूर डरना, क्योंकि जिसका कोई नहीं होता उसका स्वयं भगवान होता है।